चलिए आगे बढ़ते हैं नए सम की ओर, नई मेथड की ओर, राइट। M and C are the partnership profits and loss in the ratio of 1 by 3, 1 by 2 and 1 by 6. C retires. Each share is taken up by M. Calculate the new ratio of profit and loss sharing of M and M. Now see, you have clearly mentioned that C's share is taken up by M. Okay? This going to be fully transfer in favor of M. उसको मिलने के बाद जो होगा वो M का नया रेशियो हो जाएगा, माने M को कुछ नहीं मिल रहा है, right? सिर्फ M ही रिसीव कर रहा है, ठीक है? तो उसका पार्ट हम M के ओल्ड शेयर में अगर ऐड करते हैं, सारी बातें खत्म हो गई। इज ऑनली पर्सन हु गेन्स, सो इन अ वे दिस बिकम्स वेरी इजी। लेट्स स्टार्ट Now here, we're writing that sum, it's all share of all the partners, it's M and C. And their ratio is 1 by 3, raised to 1 by 2, raised to 1 by 6. Right? Now we are clearly told he transfers in favor of M means is directly given to M only and doesn't get anything, right? So M's new share is equal to his old share 1 by 3 plus gain from C, it's 1 by 6, right? So we go for a cross multiplication. That comes to 6, 3s are 80, 6, 1s are 6, 3, 1s are 3. So it's 9 by 18. It's exactly half. You can convert into 1 by 2. Fine? So, now if we go for a new share or new ratio between M and N. So it's M is 1 by 2, N was already having the same 1 by 2. Okay? So you can say it's 1 raised to 1. It's the new ratio. Fine. Now, like this, let's go for more sum. Here we can see the new sum. SEVI, the partner sharing profits and loss, the ratio 4 is to 3 is to 2 is to 1. B and I retires. B's share is acquired by S and I's share is acquired by E. Find out the new profit and loss sharing ratio of S and E. माने जो पहले वाला सम था उससे काफी मिलता जुलता है, उसमें तीन में से दो हो गए और वो एक ही पार्टनर की फेवर में ट्रांसफर। यहाँ पे क्या है, चार में से दो होता है, तो कोई एक पार्टनर किसी एक को देता है, कोई दूसरा वाला किसी और को देता है, माने देयर इज नो डिवीजन इन दैट फॉर्म दैट इट विल बी डिवाइडेड लाइक दिस, बट एक का पूरा शेयर किसी की फेवर में चला जाता है, लाइक बीज शेयर इज अक्वायर्ड बाय एस, सो एस अगेन विल बिकम ऑटोमेटिकली बी शेयर, तो इनमें आई शेयर इज अक्वायर्ड बाय ई, सो ईज गेन विल बी एग्जैक्टली बी शेयर, फाइन, सो एस बिकम्स इन अ वे easier search. Okay. Check. So that is question number 8. Fine. Here we can say the all share among partners. Fine. That's partners are S E B I. Famous acronym, right? SEBI. Not really SEBI, but SEBI, we have to read them separate. Fine? 4 raised to 3 raised to 2 raised to 1. The total is 10 divided by 10. So we good work. Fine? Now who retires? We are clearly told that B and I retires. B is retiring,
is also retiring. Fine. Now B's share is acquired by S. So B is transferring his share in favor of S. And similarly, I's share is acquired by E, like this. Fine. So this are, you can say, gains of partners. Okay. We look at from the point of view of S, his gain is exactly B's share. Same way for E, is exactly I's share. Okay. So new share is equal to their old share plus gain. The formula. Fine. For S, his old share was 4 by 10. He acquires from B 2 by 10. And the answer is 6 by 10. Same way for E, his old share 3 by 10 acquires from I 1 by 10, it's 4 by 10. So you see the new share. Okay. It's between now S and E, it's 6 by 10, 4 by 10. So they can be converted. See, both are divisible by 2 because they are even. So it comes to 3 raised to 2. This is the final answer. Right? This is going to be their new share. Okay? Okay. Now let's go for the last small sum, that is popular one in reconstitution. You are given 2 shares, right? So UPA are the partners sharing profits and loss in the ratio of 4:3:2, and U retires. P and A decide to share the future profits and loss in the ratio of 2:1. Mana aapko do ratio diye, ek old wala ek new wala. So calculate the gaining ratio of P and A. Simple si baat hai. Agar aapke paas dono ratio hai, सीरीज आदि फॉर्मूला है गेन की, न्यू माइनस ओल्ड. माने गेन का मतलब है कि नई वाली सिचुएशन है वो बेहतर है. न्यू सिचुएशन इज बेटर, सो न्यू माइनस ओल्ड. सैक्रिफाइस का मीनिंग वो उल्टा था कि पुरानी वाली सिचुएशन बेहतर थी. सो जस्ट टू सी दैट ओल्ड माइनस न्यू, इट्स टोटली रिवर्स, न्यू माइनस ओल्ड. फाइन. सो लेट्स डू इट. ओके, दिस यूपीए we are given 2 shares, their odd share as well as their new share. Fine. Odd share 4:3:2. So it's all divided by 9. Right? Now U retires, so this. And the new ratio between P and A is 2:1, 2 by 3, 1 by 3 is the new share. Okay. So now, using gain formula, gain says new share minus all share. So for P, the new is 2 by 3. The old is 3 by 9. Instead of going for a cross multiplication, it's advisable that you go for, you know, conversion of 3 into 9. Because in the table of 3, we are finding 9. Now we can go for cross multiplication. There's nothing like that. But advisable that in the table of small, you should be, if you are finding table of the bigger one, you should go for multiplication, conversion of smaller into bigger. Man, agar 3 ke table mein 9 aata hai, to 3 ka 9 mein conversion karna bada hi aasan hai. So it should be multiplied by 3, and so is with the numerator. So it's going to be 6 by 9 minus 3 by 9. We can say 3 by 9. It's the gain of P. Same way with A. It's 2 by 9, oh sorry, the new one is 1 by 3 minus
minus 2 by 9. Fine? You go for new minus 1. So new is 1 by 3 and old is 2 by 9. So again, it's conversion into 9. So 3 by 9 minus 2 by 9 comes to 1 by 9. Fine? So this is the gain. Gain is 3 raised to 1. This is a gain ratio, can see. Fine? This is the way we can better treat, right? All the sums related to profit and loss, right? Now here comes your point of any reconstitution, right? It is always there. There is accounting treatment of goodwill. ठीक है, goodwill की treatment कैसे हो? तो तीनों reconstitution का एक अहम हिस्सा है. सारी चीजें हैं, मतलब step by step जैसे हम देखते हैं कि P&L ratio देखते हैं, उसका gain sacrifice होता है, चाहे जो भी हो, change in P&L ratio हो, admission हो, retirement हो, ये common सी चीजें हैं जो हमें ध्यान में रखनी है. ठीक है, एक वो वाली बात होती है sacrifice gain, जो हर तीन chapter में हमने देखी. मतलब हर जो भी हमने रिकंस्टिट्यूशन का चैप्टर देखा उनमें ये बात थी ही, राइट. दूसरी वाली बात आती है ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल, माने गुडविल की ट्रीटमेंट किस तरीके से दी जाएगी. अब यहाँ पे क्या होता है कि कोई पार्टनर निकल रहा है, उसके जाने के बाद भी बिजनेस तो चले, उसने जो कुछ भी इस बिजनेस के लिए किया उसका बेनिफिट वो बाकी बचे पार्टनर्स फ्यूचर में लेंगे. समझ रहे आप? He has left. Now he is not going to be part of this business, but business is still continued with the same name. And people outside may not be knowing that one of the partner has left and some more or someone may have, you know, admitted. It's possible. So this is firm ko dekhte hain, firm ke naam ko dekhte hain, uske image ko dekhte hain. To jo nikalne wala partner hai, usne jo bhi kaam kiya, uska benefit बाकी बचे पार्टनर्स को भी मिलता रहेगा इवन आफ्टर हिज एग्जिट. सो इट इज द ड्यूटी ऑफ द रिमेनिंग पार्टनर्स टू पे हिम गुडविल, राइट. उसको उसे गुडविल देनी पड़ेगी. ठीक है, तो जैसे एडमिशन में नया आने वाला पार्टनर जो है वो बना बनाया बिजनेस है उस पर आके बैठ जाता है, तो जो नए पार्टनर्स जो पुराने वाले हैं वो सब बोलते हैं कि भी आपको हमें गुडविल भी देनी है कैपिटल के अलावा. वैसे ही यहाँ पे उल्टी बात है कि एक पार्टनर निकल रहा है, उसने जो भी मेहनत की है उसका बेनिफिट आने वाले कुछ सालों तक मिलता ही रहेगा, तो उसका भी हक बनता है कि वो रिमेनिंग पार्टनर से गुडविल मांगे. तो यहाँ पे गुडविल जो है वो कैश में देना ऐसा कुछ नहीं है, उसके कैपिटल अकाउंट में उससे क्रेडिट हो जाएगी. ठीक, सिर्फ इतना ही है, उसके कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट हो जाए, उसको मिल जाए, बात खत्म. फिर वो जो है उसे अल्टीमेटली तो बाकी के सब पार्टनर्स जो है डिवाइड कर ही नहीं, राइट. सो इफ ओल्ड गुडविल इफ एनी, वो तो पुरानी वाली बात है, इट्स इंटरनली जनरेटेड. अगर ओल्ड गुडविल है तो सबसे पहले तो उसे क्लोज ही करना है अमंग ऑल द पार्टनर्स इंक्लूडिंग न्यू ओल्ड, सब पुराने वाले जो भी हैं, सभी के सभी पार्टनर्स का अकाउंट डेबिट होता है, गुडविल क्रेडिट होता है, सो वी क्लोज द गुडविल अकाउंट, राइट. और ये जो है वो स्पेशली फॉर रिटायरमेंट की, जो रिटायरिंग पार्टनर है, डिसीज्ड पार्टनर है, राइट, उसका जो कैपिटल अकाउंट है वो क्रेडिट होगा और बाकी सारे जो पार्टनर्स हैं उनका कैपिटल अकाउंट डेबिट होगा. इन द गेनिंग रेशियो की ओदर इट यूज्ड टू बी सैक्रिफाइस रेशियो, इट्स गेनिंग रेशियो, द गेनिंग रेशियो में उसका उन सारों का सभी का अकाउंट डेबिट हो जाएगा जो भी गेन करते हैं, जितना भी गेन करते हैं. जो एक पार्टनर गेन करता है दूसरा नहीं करता, तो जो गेन करता है उसी का अकाउंट डेबिट होगा और रिटायरिंग पार्टनर जो है, लिविंग पार्टनर है, उसका कैपिटल अकाउंट है वो क्रेडिट हो जाएगा. ठीक है, सो लेट अस अप्लाई दिस इन स्मॉल सम्स, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही थोड़े से स्मॉल सम्स दिए गए, इसमें उतनी ज्यादा वैरायटी आपको गुडविल की नहीं मिलेगी जितनी आपको एडमिशन में मिलेगी. एडमिशन में आपको P&L रेशियो की भी काफी सारी वैरायटी मिलेगी, यहाँ पे वो थी लेकिन उतनी ज्यादा नहीं थी. सेम वे इन गुडविल ओवर देयर वी फाउंड मेनी वैरायटीज, हियर आल्सो फाइंड लेस. ICW are the partnership profits and loss, the ratio of 4 is to 3 is to 2 is to 1. And I retired from 1st August 16.
Balance of the farm shows goodwill at 20,000 at the time of retirement of I. The new P&L ratio of C, W, A was decided to 2:1. माने आपके सामने दो रेशियो आ गए कि और दूसरा है न्यू. गुडविल ऑफ द फार्म वैलिड एट 60 एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट ऑफ आई. नाउ राइट द जनरल एंट्री फॉर गुडविल. ठीक है, आपको गुडविल की जनरल एंट्री बनानी है, वो तो सही है, लेकिन कैलकुलेशन का क्या? ठीक है, कितना हिस्सा रिटायरिंग पार्टनर का रहेगा, ये सारी चीजें इस कैलकुलेशन में आपके सामने है. सबसे पहले तो आपको गेन फाइंड करना है. So when you have two ratios, we have just done in the last sum, right? When you have two ratios, new minus old, like this, you'll be able to find the gain. ठीक है? अब जो retiring partner है, उसका share कितना होगा? वो हमें find करना है, और ये इस gain ratio में तीनों partner के बीच में divide हो जाएगा. So they will be debited by the gain, and the retiring partner will be credited by his share of it. तो यही सारी चीजें होने वाली हैं. ठीक है, लेट्स स्टार्ट. तो अभी ये जो हमने ऊपर सम किया है, बिल्कुल वही मेथड है. हमारे पास दो रेशियोस थे, हमने उसका गेन निकाला. द सेम मैनर हियर, यू आर गिवन टू रेशियोस, राइट? सो लेट्स डू दैट. इट्स ऑल शेयर एंड न्यू शेयर. ठीक है, नेम ऑफ द पार्टनर्स आर इट्स I, C, W, A. Now the ratio between I, C, W is 4, raised to 3, raised to 2, raised to 1. That's I retired. So in that case, the new ratio between C, W, A decided to 2, raised to 2, raised to 1. Okay? So, यहाँ पे था वो 10 में डिवाइड हो रहा था. सो 10, 10 एंड 10. दिस इज गोइंग टू बी डिवाइडेड बाय 5. ठीक है, सो फॉर्मूला ऑफ गेन. गेन इज इक्वल टू व्हाट? वी नो दैट गेन मींस द न्यू सिचुएशन इज बेटर. हियर यू कैन सी द सेम फॉर्मूला, न्यू शेयर माइनस ओल्ड. वही यहाँ पे अप्लाई हो जाएगी. इट्स न्यू शेयर माइनस ओल्ड शेयर. फाइन, तभी तीनों पार्टनर्स को देख लेते हैं कि सी का न्यू शेयर क्या है, उसका ओल्ड क्या था. सो 2/5 माइनस 3/10. ठीक है, तो इन दोनों के डिनोमिनेटर को इक्वलाइज अगर करना है, देन 5 इज बी कन्वर्टेड इनटू 10. वी कैन इजीली अंडरस्टैंड, इसको 2 से मल्टीप्लाई करेंगे. So 4/10 minus 3/10 comes to 1/10. W, it's new sit 2/5, old 2/10. यहाँ पे भी बिल्कुल वैसे ही हम 10 के बेस में कन्वर्ट करेंगे. Comes to 4/10 minus 2/10, it's 2/10. The last is A. A का new ratio है 1/5, the old used to be 1/10. तो इसको 10 के base में convert करेंगे, it's 2/10 minus 1/10 is equal to 1/10. These are the gains. That is gain of C, W, A. Now see, retiring partner is I. भी देखना है कि उसका गुडविल में कितना शेयर रहेगा. सो आई टोल्ड दैट गुडविल ऑफ द फार्म वैल्यूड एट 60, राइट, एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट. ठीक है, सो दैट हैज टू बी मल्टीप्लाइड. फाइन, चलिए वो कैलकुलेट करके देख लेते हैं कि उसका शेयर कितना रहेगा. ठीक है, सो शेयर ऑफ retiring partner I in goodwill. I का शेयर कितना? इसे I's शेयर इन goodwill कितना होगा? So new value of goodwill, it is
60,000 his share, 4 by 10 comes to 24. 24,000 रुपए का शेयर उसका रहेगा, हमें उसके कैपिटल अकाउंट में उतना जाएगा। और ये जो 24,000 है ये इन तीनों पार्टनर्स के बीच में डिवाइड हो जाएंगे इनके गेन रेशियो में, राइट? सो इफ यू इन अ वे थिंक इट्स गोइंग टू बी लाइक दिस, विल बी डिवाइडेड अमंग ऑल थ्री पार्टनर्स इन देयर गेन रेशियो, कौन कौन से सी डब्ल्यू ए, उनका गेन क्या है, दिस आर द गेन्स ना, यू टू राइट द गेन्स, द गेन इज 1/10, 2/10, द गेन 1/10, ये सारी चीजें क्या है, दिस आर द गेन्स, गेन्स ऑफ द पार्टनर्स, सारे के सारे जो है वो पार्टनर के गेन है, ठीक है? तो जो शेयर उसका था ये तीनों में डिवाइड हो जाएगा इनके गेन रेशियो। 24,000 को हम इस तरीके से अगर इस 1:2:1 में अगर डिवाइड करते हैं तो 24 into 1/4, 24 into 2/4 and 24 into 1/4 gain, right? ये जो है वो एब्सोल्यूट टोटल है, लेकिन जब गेन का रेशियो में कन्वर्जन होता है तो गेन रेशियो है 1:2:1, गेन रेशियो क्या है 1:2:1, ठीक है? तो 1/4, 2/4, 1/4 का कोई ये बोले कि नहीं मुझे तो 1/10 से ही मल्टीप्लाई करना है, तो फिर आपको 60 से मल्टीप्लाई करना है उसका। इफ समबडी सेज कि मुझे 1/10 ही चाहिए, 2/10 ही चाहिए, 1/2 से ऑफ टोटल, तो टोटल इज 60 ना, तो आंसर तो वही है, ठीक है? So 24 into 1/4 comes to 6,000, आप ये सोचो। या अगर कोई ये चाहता है कि मुझे इसी से मल्टीप्लाई करना है, just I'm showing you for once only, not for all, it's 1/10, you'll get the same answer। समझ गए थे, टोटल का है और ये उसका जो गेन है उसी का हिस्सा है। They'll be focusing like this, ठीक है? It's not to confuse you but to make you clear, को ये बोलता है ना कि ये 1/10 क्यों नहीं लिया, लेना चाहते तो ले सकते हैं। लेकिन इन दैट केस यू टू मल्टीप्लाई विद द टोटल गुडविल ऑफ द फर्म, बिकॉज दिस इज ऑफ टोटल, ठीक है? तो हमने 1:1 को लेकर के उसका गेन रेशियो में कन्वर्जन किया और इसका डिस्ट्रीब्यूशन चल रहा है, तो उसी से अगर हम मल्टीप्लाई करना चाहते हैं देन इट हैज टू बी इन दैट, बिकॉज 1:1 मेक्स दैट, फाइन? चलिए तो इसको अपन देखें, इसको देखे अगेन वो हो जाएगा 6,000, इस तरीके से काम होगा, right? Now it's time to go for the journal entries in the books, ठीक है? Now when we go for the journal entry for goodwill, तो दो चीजें हैं, अगर बुक में गुडविल दी गई है तो पहला काम ये करना है कि आपको ओल्ड गुडविल अकाउंट क्लोज करना है, इफ यू आर गिवन, सपोज इफ यू आर नॉट गिवन देन इट्स नॉट रिक्वायर्ड। पर यहाँ पे हमको दिया गया है दैट द बैलेंस शीट ऑफ द फर्म शोज गुडविल ऑफ 20,000 एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट ऑफ आई, मतलब उस वक्त बुक में गुडविल थी, तो जैसे हमने एडमिशन के चैप्टर में भी किया था कि अगर गुडविल दी गई है तो सबसे पहले हम उसको क्लोज किया करते थे और वो भी ओल्ड रेशियो में इंक्लूडिंग द रिटायरिंग पार्टनर टू, राइट? तो सबसे पहला काम आप ओल्ड गुडविल को राइट ऑफ करेंगे, उसको क्लोज करेंगे उसके ओल्ड रेशियो में, एंड दैट old ratio is 4:3:2:1, right? The goodwill is an asset, is having a debit balance, and when we close it, it's going to be credited. So, it will be debited to partners' capital accounts, it's going to be I's capital account debited, C's capital account debited, W's capital account debited, and A's capital account debited to goodwill account
That is with the 20,000, because this is given in a book. बुक में 20,000 दिया गया है, आप उसी को राइट ऑफ कर रहे हैं. सो 20 विल बी डिवाइडेड अमंग द पार्टनर्स इन द ऑड रेशियो 4-3-2-1. इट्स गोना बी 8,000, 6,000, 4,000 एंड 2,000 रेस्पेक्टिवली. फाइन. So, this is the way we have first of all closed the goodwill. Okay? Now it's time to divide the goodwill. Divide माने जो retire हो रहे हैं उसको हम goodwill देंगे उसके हिस्से की, और जिसने उसमें से जितना gain लिया उतना उसका account debit हो जाएगा. So यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने उसका distribution भी कर दिया कि retiring partner को हम 24 देंगे. We'll give him 24 is shared in goodwill. राइट. और ये इन तीनों के बीच में उसके गेन रेशियो में डिवाइड हो जाएगी. दैट इज विथ दिस. सो वी हैव ऑलरेडी कैलकुलेटेड. फाइन. सो रिमेनिंग पार्टनर्स केबल अकाउंट विल बी डेबिटेड लाइक सीज कैपिटल अकाउंट डेबिटेड, डब्ल्यूज कैपिटल अकाउंट डेबिटेड, A's capital account debited to I's capital account. चूंकि retire हो रहा है उसका capital account credit हो जाएगा उसके हिस्से से. That is 24. और बाकी का जो हमने calculation यहाँ पे किया है बिल्कुल उसी के मुताबिक 6,000, 5,000, 6,000 उसका भी debited like that respectively. तो ये हमने क्या किया, जो रिटायरिंग पार्टनर था उसके हिस्से के गुडविल उसको दे दी. डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुडविल मींस इट्स गुडविल गिवन टू द रिटायरिंग पार्टनर एंड डेबिटेड टू पार्टनर्स इन देयर गेन रेशियो. दिस इज व्हाट वी हैव डन इन दिस. ठीक है. इसी फ्लो में हम आगे बढ़ते हैं कि AMT and S are the partnership profits and loss ratio of 5-4-3-2. M retires as a partner. At the time of the retirement of M, his share in firm's goodwill is 35,000. So, sir, diya hi hai ki uska share kya hai. Theek hai? Now, after the retirement of M, ATS decided to share the future profits and loss ratio of 2:3:2 and pass the general entry of goodwill. तो अपेरेंटली देखिए अगले वाले जैसा ही है, बट अगर हम उसका थोड़ा कैलकुलेशन करेंगे तो थोड़ी नई चीजें हमारे सामने आ सकती है. ठीक है. सो लेट अस कैलकुलेट एंड अंडरस्टैंड. ओल्ड शेयर एंड न्यू शेयर एज यूजुअल. नेम द पार्टनर्स आर ए MTS. The old share, right, is 5, 4, 3 and 2. Saro ka total karenge sabhi ka. 5 plus 4, 9 plus 3, 12 and 2, 14. So divide by 14. Ye hai unka old share. Now I told that M retires. Okay. So after the retirement of M, ATS decided to share the future profit in the ratio of 2:3:2. This is the new ratio. So 2 plus 3 plus 2 comes to 7. Okay. So now we know that. How are we supposed to do? We have to find gain. We are also told that M's share in goodwill. His share in goodwill is 35. M's share, mind well, it's not the share of the firm, it's the share of M. Right? M's share in goodwill is 35,000.
as per his gain. Yeah, जो sacrifice कर रहा है, निकल रहा है, उसका हिस्सा ये है. अभी क्या होगा? अभी हमें find करना है gain. Gain की formula क्या है? Gain is equal to, new situation is better, so we'll say new share minus odd share, right? M is living but A is still there. A is new share, it's 2/7. A is odd share, it's 5/14. तो भी यहाँ पे भी हम बिल्कुल वैसी प्रोसेस कर सकते हैं. देखिए, इन द टेबल ऑफ 7 यू विल फाइंड 14, सो बेटर टू मल्टीप्लाई इट बाय 2, सो इज दिस आल्सो, सो इट्स 4/14 माइनस 5/14. तो अब ये तो 4 माइनस 5 इट्स इन माइनस, इट्स नेगेटिव, राइट? उल्टी बात हो गई. तो जब गेन की फॉर्मूला हम अप्लाई करते हैं और आंसर माइनस में आता है तो उसे हम बोलते हैं सेक्रीफाइस. ठीक है, सो प्रैक्टिकली इट इज नॉट गेन, इट इज सेक्रीफाइस. लाइक एम इज ऑल्सो सेक्रीफाइसिंग ना, वो फॉर्म से निकल रहा है, तो कुछ हिस्सा दे के जा रहा है. लाइक रिटायरिंग पार्टनर इज ऑल्सो सेक्रीफाइसिंग इवन दो ही इज स्टिल देयर इन द फॉर्म, राइट? दे आर दस गेनिंग मोर. ठीक है, the city's gain, his gain kitna hoga, right? His new share 3/7, the old is 3/14. See, that double ho gaya, right? So this has to be multiplied by 2 to convert into 14. This is gonna be 6/14 into 3/14. That's same 3/14. That double ho gaya. ठीक है, तीसरा वाला है एस. एस का क्या करेंगे? एस का जो न्यू शेयर है 2/7, ओल्ड इज 2/14, सो ई आल्सो टर्न इनटू डबल ऑफ, राइट? डबल ही कर देते हैं. 4/14 माइनस 2/14 कम्स टू 2/14. हम देख सकते हैं कि ये दो पार्टनर जो हैं वो गेन कर रहे हैं और ये इकलौता सैक्रिफाइस कर रहा है. इसके अलावा जो रिटायरिंग है वो भी सैक्रिफाइस ही कर रहा है, बिकॉज इज विलिंग द फॉर्म बाय गिविंग हिज शेयर. तो सैक्रिफाइस ही हुआ, राइट? तो अभी जो गेन करता है उसको कुछ गुडविल देनी है और जो सैक्रिफाइस करता है उसको मिलनी है. देखना ये है कि जितना हिस्सा एम का था उसके प्रोपोर्शन में उसकी गुडविल थी 35, व्हाट ही शुड गेट, राइट? देखना ये है कि जो रिटायरिंग पार्टनर है उसका उसका प्रोपोर्शनेट जो गुडविल है उसके मुताबिक ये है, मतलब एज पर हिज गेन 4/14, his share in goodwill is this. तो उसी के proportion में A का जो sacrifice है, right? उसके हिसाब से उसकी goodwill कितनी होगी? So as per his sacrifice, his share in goodwill. So as per sacrifice of A, what should be the goodwill of A? माने जो sacrifice करता है उसको goodwill मिलनी है, ये तय है. ठीक है? तो पहले हमें ये तय करना है, as share in goodwill कितना मिलेगा. ठीक है, जब M का सवाल है अगर हम देखें तो उसका शेयर था 4/14. ठीक है, 4/14 उसका शेयर है, तो उसकी गुडविल कितनी है? दैट इज 35. ऑल गिवन ना, ये दिया गया है. ठीक है, प्रॉफिट शेयर इज गुडविल. बिल्कुल उसी तरीके से A का शेयर कितना है? मींस इन फॉर्म ऑफ सैक्रिफाइस, दैट इज 1/14. व्हाट शुड बी शेयर कर दो. ठीक है, तभी हमें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है. सो 35,000
into 1 by 14, and this is from the reverse, is 14 by 4. ठीक है, तो ये जो हिस्सा आएगा गो फॉर दिस 8750. दिस इज शेयर, किसका शेयर है? दिस शेयर ऑफ ए, दिस इज शेयर इन गुडविल. ठीक है, तो टोटल बनेगा, राइट? दो लोगों को गुडविल मिलनी है और उसका भुगतान बाकी के दो को कर रहा है उसके गेन रेशियो में. सारे गेन्स हैं, गेन ऑफ टी, गेन ऑफ एस. ठीक है, तो गेन रेशियो क्या है? गेन रेशियो इज 3:2, राइट? द टोटल गुडविल. ठीक है, टोटल गुडविल टू बी क्रेडिटेड, कितनी क्रेडिट होगी? सो दैट टोटल गुडविल कितनी होगी? तो एम्स शेयर, एम को कितनी मिलेगी? 35. ठीक है, प्लस वन ऑफ द एग्जिस्टिंग पार्टनर ए, उसको भी उसके हिस्से का कुछ मिलेगा. इट्स 8750. इन दोनों का अगर अपन टोटल करते हैं, राइट, सो दैट कम्स टू 43,750. अब ये अमाउंट उन दोनों के गेन रेशियो में जो है वो डेबिट हो जाएगी. So you can say gain ratio, right? Gain ratio kitna rahega between the remaining two partners, that is T and S. So it's 3 by 14 raised to 2 by 14. So if we say it's 3:2, this is going to be their gain ratio. Isi ratio mein wo dono ke beech mein jo 43,750 hai wo divide ho jayega. Theek hai? So you can see that this 43,750 can be divided between this two in the gain ratio, that is 3 by 5 2 by 5. 3 by 2 by 5 में इसको अपन डिवाइड करते हैं तो वो आ जाता है 26,250 and 17,500, right, is going to be debited. ठीक है, दोनों के अकाउंट में ये क्या होगा? डेबिट हो जाएगा. अब सिंपल सी जर्नल एंट्री हमको बनानी है, राइट? डीज कैपिटल अकाउंट डेबिटेड विद दिस 26,250. Then, S capital account debited this amount 17,500 to first its retiring partner M. You can say M's capital account is 35,000 and one of the existing, that is 2. Is capital account, इसको credit मिल रहा है इतना, इसका हमने calculation कर दिया दोनों को जो credit हो रहा है उसका, so that is 8750. The way we can deal when such kind of situation arises, ठीक है? तो ये वाला थोड़ा interesting है, it's the last in context goodwill calculation. आपको directly goodwill नहीं दी गई है, लेकिन आपको indirectly बोला गया है कि भाई इतना goodwill रहेगा, ठीक है? So B RT are the partnership profits and loss ratio 3:2:1, and B retires and B is capital after distribution of revaluation account and accumulated reserve and profit and losses from like 20.
मतलब बी को इतना हमें देना है सब मिला करके, कोई पार्टनर जैसे रिटायर होता है तो उसको मिलता है ना, है तो कितना मिलेगा उसको, सब मिला करके उसका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो सब मिला करके उसको हमें 120 देना है, बट आर एन टी डिसाइडेड टू पे 150 एज अ फाइनल सेटलमेंट इंक्लूडिंग गुडविल। तो अभी 120 से 150 तक पहुंचे तो ये डिफरेंस हो गया गुडविल। ठीक है, इस आइडियल राइट फॉर यू नो हिज कैपिटल एंड शेयर इन प्रॉफिट सारी चीजें मिला करके तो इतना ही होता है, लेकिन विथ गुडविल देखे तो 150 हो गया, माने वो जो डिफरेंस हमने उसको पे किया दैट इज गुडविल, राइट। सबको क्लियरली नहीं बोला गया कि हम उसको गुडविल का 30,000 देंगे, लगा आपको बोला गया है कि उसका उसका एक्चुअली रिसीवेबल जो फर्म से था वो 120 था, हमने 150 दिया एंड लाइक। ठीक है, आर एन टी विल डिस्ट्रीब्यूट द फ्यूचर प्रॉफिट लॉस इन द रेशियो 3:2। तो अभी हमारे पास दो रेशियो है 3:2:1 एंड द न्यू इज 3:2, सो आसान सी बात है हमें दोनों की कंपेरिजन करनी है, उसका गेन फाइंड करना है और उस गेन रेशियो में जो उसका हिस्सा है 30,000 वो हम पार्टनर्स में डिवाइड कर देंगे। सो इन अ वे सम इज इजी है, बट एज इट इज प्रेजेंटेड लाइक दिस इट शुड नॉट क्रिएट एनी काइंड ऑफ कंफ्यूजन व्हेन इट्स अ पार्ट ऑफ अ बिग सम। सो लेट्स स्टार्ट। तो 12 नंबर, राइट, द लास्ट इन गुडविल। ठीक है, simply told that you know two partners, three partners are there, and then they convert it into two, so it's BRT there, old share and the new share, old share 3:2:1, so to list you can say 3/6, 2/6 and 1/6, right. Now, who retires? You see that B retires. After retirement of B, R&T decided to share the future profit in the ratio of 3:2. So, the new ratio is going to be this. Fine. Now, another important point is you are told what is the total capital amount payable in form of settlement and how much goodwill you have been scheduled. हमको इनडायरेक्ट इंडिकेशन दिया गया है वो क्या है। ठीक, सो टोटल अमाउंट पेड इन सेटलमेंट, टोटल पेड टू बी, राइट, 1,50,000। ठीक है, एंड लेस इज ड्यू एक्सेप्ट गुडविल। सब गुडविल उसका कितना ड्यू है, 120। 30,000 जो हम उसको पे करते हैं दैट इज फॉर गुडविल, राइट। 30,000 उसको पे करेंगे गुडविल का, पे करेंगे। ठीक है, नाउ you have to find the gain, formula of gain, gain is, gain का मतलब क्या है, नई situation है, ठीक है, better, the new situation is better, again, so new share minus old share, ठीक है, देख लेते हैं आर का गेन क्या हुआ, उसका न्यू रेशियो है 3/5 और उसका ओल्ड था 2/6, भी अपन क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं इसमें। ठीक है, वही आसान रहेगा, इट्स गोना बी 30, देन 6 3 18, देन इट्स 10, इट्स 8/30। ठीक है, गेन ऑफ आर सेम भी गेन ऑफ टी, न्यू इज 2/5 और इज 1/6, सो हियर यू कैन डू द सेम प्रोसीजर, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, 6 2 12, 5 1 5, इट्स गोना बी
7 by 30. So we go for their gain ratio. Right? We go for that gain ratio. Kya aayega? 8/7. जब ये 30,000 है इन दोनों में डिवाइड हो जाएंगे, इन दोनों को लेके आना है that ratio of 8/7. ठीक है, so let's go for the final journal entry negating that, right? It's gonna be ours table account debited, and it's T's table account debited to the retiring partner B's capital account. B का जो capital account है वो 30 का है, उतना उसको मिलना ही है. We just seen that कि उसका जो actual due है और उसको हम देते हैं, right? तो difference हमने जो दिया वो goodwill का दिया. तो ये जो 30,000 है ये इन दोनों में divide हो जाएंगे in this ratio of 8/7. 8/7 मगर इसको divide करते comes to 16,000 and 14,000 means these two partners are going to be debited by this. Fine? So, as far as the goodwill is concerned, maximum this is possible in this particular chapter. So, aaj ke liye itna.